हे गाइस, अभी अभी न्यूज में देखा फ्लड अलर्ट और मेरा पेट तुरंत बोला क्रेविंग अलर्ट। क्रेविंग सॉर्ट नहीं हुई तो मैं तो आंसू भी नहीं बहा सकता। क्यों? वो तो आप जानते ही हो। इसलिए सोचा फ्लड से पहले स्नैकिंग स्टॉक अप कर लूं। बस फिर 9 AM नूडल्स, शेजवान चटनी और बाकी प्रोडक्ट जेप्टो से ऑर्डर कर लिए। अब फ्लड आए या ना आए, मेरे यहाँ स्नैकिंग का फ्लड आ गया है। आप भी ऑर्डर करो और फ्लेवर्स के फ्लड में बह जाओ।